आज मैं आपको एक कविता सुनाने जा रही हूँ। सिंहासन लोथी जीवन शोरे प्रकृति का थी भूल भारत में भी आज फिर से नई जवानी थी बुनी हुई आजाद की कीमत सबने पहचानी थी धूल फिरंगी को कर की सबने मन में ठानी थी चमक थे संसत्ता वन ये तलवार पुरानी थी बुंदे ने हर बोलो वो हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ी मर्दानी तो झांसी वाली रानी थी खूब लड़ी मर्दानी तो झांसी वाली रानी थी कानपुर के नाना की बोली बहन चवेली थी लक्ष्मी बाई नाम पिता वसंतान अकेली थी नाना के संपर्ति वह नाना के संखेली थी पंची धार की पालक था उसकी यही सहेली थी वीर शिवाजी की गाथा उसको याद जवानी थी खूब रही मर्दानी तो झांसी वाली रानी थी थैंक यू भारत माता की जय। मैं दुश्मन से नहीं डरता मैं भारत का जवान हूँ मैं दुश्मन से नहीं डरता मैं भारत का जवान हूँ मरुस्थल की रेत हूँ मैं सियाचिन का आसमान हूँ मैं दुश्मन से नहीं डरता मैं भारत का जवान हूँ जून में जल्दी रेत पे लेटे कहता हूँ सर्दी आज कम है दिसंबर की ठंड पी के कहता हूँ गर्मी का मौसम है मैं बर्फ में 9 दिन दफ्न रहकर जिंदा निकलता हूँ मैं बर्फ में 9 दिन दफ्न रहकर जिंदा निकलता हूँ सीने में अपनी सांस को टुकड़ों में भरता हूँ मैं हिंद महासागर की लहरों के कपड़े बदलता हूँ -30 डिग्री में राइफल टांग के टहलने निकलता हूँ और आदमजात की औकात क्या जब मैं कुदरत से नहीं डरता मैं भारत का जवान हूँ मैं दुश्मन से नहीं डरता मेरी दिवाली में उजाले का ख्याल तक नहीं मेरी होली में रिश्तों का गुलाल तक नहीं चांद हर ईद में तन्हाई में इजाफा लाता है और मुझे राखी बांधने बसने के लिए पापा आता है मेरी माँ के पैर छुए मुझे अरसा हो गया मेरा बाप मेरे इंतजार में बूढ़ा हो गया मेरी बीवी सिंदूर लगा के भी लगती कुंवारी है मैंने सहूलियत का गला घोटा जरूरत नकारी है हाँ मैं निर्दयी हूँ मैं अपने उजड़ते घरों आंगन से नहीं डरता मैं भारत का जवान हूँ मैं दुश्मन से नहीं डरता मगर मैं डरता हूँ हाँ मैं भी डर जाता हूँ मैं डरता हूँ नफरत की आग से मजहब के चोलों से सियासत के सांप के कातिल सफलों से हवा में फैली अफवाह से डरता हूँ मुझे डर है कि मेरी सरजमी को मेरे अपने उजाड़ेंगे खून की मोहर से खुद को सवारेंगे मैं मजबूर हूँ कमजोर हूँ मैं उनसे लड़ नहीं सकता अपनों की तरफ बंदूक लेकर बढ़ नहीं सकता पर मैं बोल सकता हूँ मैं भैरों की तरह गूंगा तुम्हारे कान पर यार मगर फिर भी मैं बोलूंगा इस हजारों साल पहले की सभ्यता को गौर से देखो सुनो आवाज तुम मन की जरा गहराई से सोचो तुम्हें क्या सच में लगता है कोई अपना पराया है वह पैदा जो इस देश में बाहर से आया है सभी का खून है शामिल लगी कुर्बानियां सबकी हमने हड्डियों को जोड़कर भारत बनाया है हमने हड्डियों को जोड़कर भारत अगले सड़क पर खून ना होगा युवा हर प्राण ये अगले सड़क पर खून ना होगा मैं सरहद पर खड़ा हूँ तुम मेरे आंगन पर फहरा दो मैं सरहद पर खड़ा हूँ तुम मेरे आंगन पर फहरा दो धन्यवाद जय हिंद जय भारत तुमने गीदड़ मारे होंगे मगर हाथी नहीं हल्की सी आंधी में जो बच्चा है हम लगाती नहीं और तुम्हारी गोलियां कप्पड़ जाएंगी चलाते चलाते मगर हम हिंदुस्तानियों की छाती नहीं ये देश है भरत सिंह जैसे स्वाभिमानी का हमारे लहू में तूफान है उनकी कुर्बानी का और दुश्मन की गोलियों में वो ताकत कहाँ अरे दुश्मन की गोलियों में वो ताकत कहाँ जो सीना चीर दे एक हिंदुस्तानी का एक को मारोगे हजार आएंगे मेरे इस वतन के दीवाने बेशुमार आएंगे और जब तक छाएगा अंधेरा इस देश पर गुलामी का तब तक यहाँ के नौजवान लेकर भगत सिंह राजगुरु और सुखदेव का किरदार आएंगे हमने इस देश की मिट्टी में अपने लहू को उबाला है और फाड़ के रख देंगे उसको जिसने इस देश पर गलत नजरों को डाला है क्योंकि इस देश की मिट्टी ने गीदड़ नहीं शेरों को पाला है इस देश की मिट्टी ने गीदड़ नहीं शेरों को पाला है कुछ लोग कहते हैं कि हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं है कुछ लोग कहते हैं कि हिंदुस्तान किसी के बाप का नहीं है ये धरती महर्षि अगस्त की जो पी गए समुंदर को ये धरती पोरस की जो नतमस्तक कर दे सिकंदर को ये धरती धर्मसेन की जो काशीन के अधातु को सीने पर झेला करते हैं ये धरती शकुंतला पुत्र की जो बालपन में सिंहों से खेला करते हैं ये धरती नहीं है बाबर हुमायूं अकबर या किसी अफजल गुरु के बाप की ये धरती तो है वीर शिवा
इंडिया वर इंडिपेंडेंट है। ऑन 15 अगस्त 1947 इंडिया वॉज इंडिपेंडेंट। दिस डे इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस बिकॉज अवर कंट्री वॉज फ्री फ्रॉम ब्रिटिश। वी आर लक्की टू लिव इन ए कंट्री लाइक इंडिया। आई एम प्राउड टू बी एन इंडियन। हैप्पी इंडिपेंडेंट डे टू ऑल। थैंक यू ऑल। जय हिंद।